भाई मैं अभी गुजरात के अहमदाबाद सिटी के एक गांव इलाके में हूँ। यहाँ का आपको दिखाता हूँ व्यू कैसा है। ये देखिए भाई, गांव का व्यू कुछ ऐसा है। मतलब कच्ची रोडें है, गांव है, मंदिर है। बाकी इधर थोड़े हाईवे है, छोटा सा मतलब पतला ही रोड है, लेकिन हाईवे है। ये यहाँ पे एक होटल है प्रारंभ करके। बाकी देखिए भाई, यहाँ का कुछ इस टाइप का है। अ, अभी मैं दिल्ली से आया हूँ तो वहाँ का टेम्परेचर 15-16 था। अब यहाँ पे सीधे 28-29 करीब है, तो बहुत ही ज़्यादा धूप लग रही है मुझे अभी तो। बाकी देखिए भाई, कुछ इस तरह का नज़ारा है।